दोस्तों, ट्रेन में यात्रा के दौरान न करिए 4 गलतियां, वरना जाना पड़ सकता है जेल। जब भी बात छोटी या बड़े सफर की होती है तो ज्यादातर लोग भारतीय ट्रेन में सफर करना पसंद करते हैं। इसके पीछे कई कारण हो सकते हैं, जैसे आरामदायक सीट, एसी की सुविधा, खान पान की व्यवस्था और ट्रेन में शौचालय का होना आदि। चलिए जानते हैं इन 4 गलतियों के बारे में। पहले, रेलवे के नियम के अनुसार ट्रेन में ज्वलनशील पदार्थ ले जाना सख्त मना है। अगर आप ऐसा करते हुए पकड़े जाते हैं तो आपको 1000 रुपये का जुर्माना और 3 साल की सजा या दोनों भी हो सकती है। दूसरा है, आप जब भी ट्रेन में यात्रा करने का प्लान बनाए तो बिना टिकट यात्रा का भी न करें। ऐसा करना दंडनीय अपराध है। नंबर 3, ध्यान रखें कि ट्रेन में या रेलवे परिसर में धूम्रपान और शराब का सेवन न करें। आप ऐसा करते हुए पकड़े जाते हो तो आपको जेल हो सकती है। नंबर 4, अगर आप ट्रेन से यात्रा कर रहे हैं तो ध्यान रखें कभी भी मोबाइल पर तेज आवाज में बातें न करें। साथ ही मोबाइल के स्पीकर पर तेज आवाज में गाना चलाने से भी बचें।